एक बार की बात है। एक बिल्ली और एक कुत्ता एक ही घर में रहते थे। बिल्ली हमेशा चुपचाप रहती थी, जबकि कुत्ता बहुत शरारती था। एक दिन कुत्ते ने बिल्ली का दूध पी लिया। बिल्ली गुस्सा हो गई और पेड़ पर चढ़ गई। बाद में कुत्ते ने माफी मांगी। बिल्ली ने उसे माफ कर दिया। दोनों फिर से दोस्त बन गए और साथ में खेलने लगे। इससे उन्होंने सीखा कि दोस्ती सबसे बड़ी बात है।